जी नमस्कार, आप देख रहे हैं न्यू 24 नवतपुर और मैं परमिंदर शर्मा। मैं आपको बताते चलूं कि बिहटा अरवल औरंगाबाद रेलवे लाइन संघर्ष समिति के द्वारा रेल नहीं तो वोट नहीं के साथ 23 नवंबर 2023 से 155 किलोमीटर औरंगाबाद समाहरणालय से हाजीपुर रेल पर महाप्रबंधक कार्यालय तक 29 नवंबर 2023 तक 7 दिवसीय तीसरी बार पद यात्रा किया जा रहा है। जो आज 43 वर्षों से यहीं के तत्कालीन सांसद चंद्रदेव प्रसाद वर्मा जो मरहूम हो गए 2 फरवरी 1980 को बात उठाया था, जो आज 43 वर्ष बीत गया और अभी तक आज 9 वर्षों से लगातार आंदोलन हो रहा है, संघर्ष हो रहा है। 2016 में भी हम लोगों ने पदयात्रा किया, पिछले साल 2023 में भी पदयात्रा किया था जनवरी में 5 जनवरी से, और इस बार भी हो रहा है। और बीच बीच में कभी 20 करोड़, कभी 15 करोड़, कभी 25 करोड़, कभी 50 करोड़ राशि दिया जाता है। 2017 में इसको बंद किया गया था, लेकिन जनता का दबाव संघर्ष के लिए जो लगातार जनता आतुर है। अरवल एक ऐसा जिला है जहां पर रेलवे लाइन से कनेक्टिविटी कहीं भी नहीं है। औरंगाबाद, अरवल और पटना को जोड़ने वाला ये 3 जिला को और 4 संसदीय क्षेत्र को जोड़ने वाला योजना को 17 अप्रैल 2023 को इसका टेंडर तो कर दिया कि सर्वे कराएंगे, लेकिन स्पष्ट नहीं कर रहा है कि जब 4000 करोड़ का राशि है और उसमें मात्र आप 87 करोड़ रुपया दिए हैं अभी तक, जोड़ के अगर देखा जाए तो इससे बनने वाला नहीं है। अभी वर्तमान में जो आए हैं जीएम, जिनका नाम अनिल खंडेलवाल है, उनका स्पष्ट कहना है कि जब तक नीति आयोग से, जब तक केंद्र सरकार से, जब तक राज्य सरकार से हमको पर्याप्त राशि नहीं मिलेगा, तब तक इसमें काम नहीं लगाया जा सकता है। इसीलिए हम लोग जनता को 2024 का चुनाव लड़ा तो इस बिहार से 40 से 39 सांसद उनको मिलने का काम हुआ। क्या बताइए, श्री लालू प्रसाद रेल मंत्री बने, छपरा में रेल बन गया, उनके घर तक रेल बना। नालंदा में जब नीतीश कुमार रेल मंत्री रहे तो रेल का जाल बिछा दिए। रामविलास पासवान जी, जिनका अरवल में 2 बार विधायक रहा, वो बार बार बोले और हाजीपुर में रेलवे का जाल बिछा दिए गांव-गांव। लेकिन अरवल जिला, विक्रम, पाली, बिहटा के लोग लगातार आपको आंदोलन करते रहा। यही विक्रम में हम लोग बराबर आए, बराबर लोगों ने स्वागत किया। विक्रम के लोग, दुल्हिन बाजार के लोग, पालीगंज और अरवल के लोग, सब लोग इसमें है और सब लोग मजबूती के साथ मांग कर रहा है कि यह रेलवे लाइन मोदी जी, जो जनवरी में अंतरिम बजट आने वाला है, उसमें कम से कम आप जो बोले थे कि 1200 करोड़ रुपया दे करके फर्स्ट फेज चालू करेंगे, उसको चालू करने का काम करिए। नहीं तो जनवरी में नहीं मिलेगा तो रेल नहीं तो वोट नहीं के नारों के साथ इस पूरे 4 संसदीय क्षेत्र में हम लोग संघर्ष समिति के लिए घूम घूम कर और कहेंगे कि बाबा साहब अम्बेडकर ने जो वोट का अधिकार दिया है उसका हम बहिष्कार करेंगे। हम नोटा दबाएंगे कि सबको अधिकार बराबर है। तो बुलेट ट्रेन बन रहा है, वंदे भारत ट्रेन बन रहा है, और ये ट्रेन का क्या हो रहा है। इसलिए हम लोगों को हर हालत में रेलवे संघर्ष समिति यह रेलवे लाइन बनाना चाहता है। पदयात्रा कहाँ से शुरू किया आपने? हम लोग औरंगाबाद से पदयात्रा 23 तारीख को शुरू किया, 6ठा दिन है, और कल हम लोग हाजीपुर पहुंचने का लक्ष्य है कि कल हम लोग जोनल कार्यालय हाजीपुर जाएं। यानी ये पद यात्रा हाजीपुर तक जाएगी? जी, 7 दिवसीय पद यात्रा है। आपका परिचय? जी, मनोज सिंह यादव, मुख्य संयोजक रेलवे संघर्ष समिति।